आप गाइस, तो आज हमने अपना क्यूब मंगवा लिया है। तो ये मुझे आज डिलीवर हो गया है। मंगवाया तो हमने एक हफ्ते पहले था। तो ये हमने 4x4 मंगवाया है गाइस, और इसकी अच्छी खासी पैकेजिंग है। इसको हम साइड में कर देते हैं। और गाइस, ये क्यूब बहुत ही अच्छा दिख रहा है गाइस। तो यहाँ पे लिखा है क्यूब स्टार यूज फॉर ब्रेन। एंड ये गाइस बहुत ही बढ़िया क्यूब है। ये चैनेक का क्यूब है, क्यूब स्टार 4x4 है। हाई स्पीड स्टिकर लेस है गाइस। और ये हम इसे ओपन करने जा रहे हैं गाइस। इस बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं, इसको भी फेंकते साइड में। और ये जो क्यूब देख रहे हैं हम, इस ओ भाई साहब, इसके जो कलर कितने ब्राइट है। और हम फर्स्ट टर्न करने वाले गाइस। क्या क्यूब है गाइस, क्या क्यूब है, मैं आपको लफ्ज़ों में नहीं बता सकता गाइस। ये जो क्यूब है ना, बहुत ही बढ़िया क्यूब है गाइस। इसको आप बाय ज़रूर करना चाहिए। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस। ये बहुत ही जैसे जैसे मैं इसको घुमा रहा हूँ वैसे वैसे ही ये और ज़्यादा फ्री हो रहा है। ल्यूब्रिकेट किया हुआ है गाइस। थोड़ा सा ये टाइट है और अंदर तक ल्यूब भरी हुई है गाइस। नज़र आ रहा होगा, शायद कैमरे में नज़र नहीं आ रहा, लेकिन सच बोलूँ ना गाइस, इसके जो कलर्स है वो बहुत ब्राइट है। और टर्निंग तो भयंकर साहब। इसकी हाइट बॉडी कैसी है आप देख सकते हैं। सॉरी, हाइट बॉडी नहीं, इसे हम कंपेयर करेंगे 3x3 से। तो अपना 3x3 है, ये 3x3 है गाइस। और इसके कलर से भी अपन मैचिंग करेंगे। तो गाइस ये देखिए, ये इसका येलो है और ये इसका येलो है। आप देख ही सकते हैं गाइस। इसका ग्रीन है, ये इसका ग्रीन है। इसका रेड है, ये इसका रेड है गाइस। देखो ब्लू, देखो ब्लू बहुत ब्राइट है। और टर्निंग बहुत ही बढ़िया टर्निंग है। और इस पर भी ट्यूटोरियल आएंगे। सबसे पहले 3x3 पे ट्यूटोरियल आएंगे गाइज। आप मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं 3x3 का ट्यूटोरियल दे दूंगा। और गाइज, आपको सब्सक्राइब करना है, सॉरी गाइज। और ये बहुत ही बढ़िया क्यूब है, आपको लेना चाहिए। और थैंक यू गाइज, आज के लिए वीडियो इतना ही। बाय।